الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن بزرگوں اور بھائیوں اور پردے کے پیچھے بیٹھی ہوئی ہماری مائیں اور بہنیں کافی دیر سے آپ حضرات اور کچھ دیر سے ہم سب بچوں کا پروگرام سن رہے ہیں ان کی جرأت کو ان کے بولنے کے انداز کو دیکھ کر آپ نے بھی یقین کیا ہوگا اور ہم بھی تسلیم کرتے ہیں کہ یقیناً اس مکتب میں اچھی تعلیم ہو رہی ہے یہ معمولی بات نہیں ہے کہ اتنے سارے آدمیوں کے سامنے بڑے بڑے علماء کی موجودگی میں بچہ مائک پر آ کر کچھ بول سکے اگر بول رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ پچھلی محنت بول رہی ہے تو استادوں نے کیسی محنت کی ہے ورنہ تو بڑے بڑوں کے پسینے چھوٹتے ہیں یہاں مائک پر آ کر بڑے بڑوں کے آپ لوگ جماعت میں جاتے ہیں چلوں میں جاتے ہیں اور آپ کی ڈیوٹی لگائی جاتی ہے کہ نماز کے بعد آپ کو اعلان کرنا ہے ایک لائن بولنی بس بزرگوں بھائیوں باقی نماز کے بعد سب ٹھہر جاؤ دین کی بات ہوئی اتنی کی کہنی پڑے لیکن پورے دن رٹو گے جب اعلان کا نمبر آئے گا تو ٹانگ ہلیں گی اور غلط سلط کہو گے اتنی سی لائن نہ مڑے تم پہ اور یہ گھنٹے گھنٹے پر تقریر کر سکتے ہیں ان کو سکھایا گیا ہے اس کا مطلب یہ کہ کتنی محنت کی گئی ہمارے بھائی ہیں مولانا امجد صاحب انہوں نے سال لگایا تھا تو بہت سی دلچسپی کہانیاں انہوں نے سنائی ہیں ایک لطیفہ انہوں نے سنایا کہ رمضان کا مہینہ چل رہا تھا عید قریب تھی ایک ساتھی کے ذمہ لگا دیا کہ اعلان تجھے کرنا ہے اب پورے دن وہ فکر مند رہا اس کو سکھاتے رہے بھائی یوں کہنا یوں کہنا یوں کہنا اب کھڑا ہو رہا ہے عشاء کے بعد بھائی بزرگوں بھائیوں سب ٹھہر جاؤ باقی نماز کے بعد عید کی نماز ہوئی رات کو ہی عید کی نماز پڑھوا رہا ہے یہ اعلان اس سے نہیں ہو پا رہا ہے ایسے ہی ایک جماعت آئی تھی سورت سے اس میں جو امیر صاحب تھا وہ کھڑا ہوا ہے اعلان کر رہا ہے بزرگ اور بھائی باقی نماز کے بعد ٹھہر جاؤ سورت سے کالی پولیس مسجد آئی ہے اب سب ہنس پڑے تو وہ بھی نہیں ہاں ہاں مسجد آئی ہے بار بار کہہ جاؤ اس کو مسجد آئی بجائے اس کے کہ جماعت آئی ہے تو یہاں مائک پر آ کر کچھ بولنا کہنا تقریر کرنا نظم سنانا قرآت پڑھنا کوئی معمولی چیز نہیں ہے جو کرتے رہتے ہیں علماء کرام ان سے پوچھ تو یہ جو بچے آپ کے سامنے اتنی جرأت کے ساتھ بول رہے ہیں کہہ رہے ہیں یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یقیناً استادوں کی بڑی زبردست محنت ہے اللہ ان کی محنت کا ان کو بہتر بدلہ عطا فرمائے ہمیں ان بچوں کو دیکھ کر چند چیزوں کا سبق لینا ہے نمبر ایک دنیا کا کوئی بھی فن کوئی بھی کام بغیر سیکھے نہیں آتا طے شدہ بات ہے قانون ہے یہ اگر آپ لوہار بننا چاہتے ہیں درانت بنائیں کھرپا بنائیں پھاوڑا بنائیں تو آپ کو کسی لوہار کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا سال بھر اس کے ساتھ رہنا پڑے گا تب جا کے آپ سیکھ پائیں گے بھائی کھرپا کیسے بنتا ہے ارے ان کو یہ بھی کوئی چیز لاؤ لوہا بھی پیٹ بنا دو نہیں بنے گا کھرپا بنانا سیکھنے کے لیے بھی کسی استاد کے پاس آپ کو سال بھر رہنا ہے اور اگر آپ درزی بننا چاہتے ہیں کپڑا سلائی سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سب جانتے ہیں دو سال ڈیڑھ سال کسی درزی کے یہاں چاپلوسی کرنی ہے خدمت کرنی ہے اس کی کڑوی کسیلی جھیلنی ہے تب جا کے کٹنگ سکھائے گا بعد میں جا کے نخرے لگا کے کوئی بھی دنیا کی چیز لے لیجیے بالکل اسی طرح دین بھی سیکھنے سے ہی آتا ہے بغیر سیکھے دین نہیں آتا طے شدہ بات ہاں مسلمان ماحول میں ہم پیدا ہوئے ہیں معاشرہ اسلامی ہے تو دیکھا دیکھی کچھ باتوں کو سیکھ جائیں گے لیکن وہ مکمل دین نہیں ہے مکمل دین تو پڑھنے سے کسی استاد کے پاس رہنے سے کسی عالم کی صحبت میں رہنے سے ہی آئے گا آپ اتنی بڑی عمر کے ہو گئے کوئی 50 سال کا ہے کوئی 60 سال کا ہے کوئی 65 کا بھی ہے اور ماشاءاللہ بڑی تعداد دینداروں کی لگ رہی ہے جو جماعتوں میں آئے اور گئے ہوں گے میں آپ سے ایک سوال کروں بتائیے آپ اس کو جانتے ہیں کیا علماء سے نہیں
अगर कोई आदमी असर की नमाज़ पढ़ा रहा हो इमाम साहब, और सब जानते हैं कि असर की नमाज़ में क़िराअत आहिस्ता करनी पड़ती है, ज़ोर से नहीं पढ़नी, अगर इमाम साहब को कोई टेंशन है और उसने तकबीर तहरीमा के बाद सूरह फातिहा ज़ोर से शुरू कर दी, सूरह फातिहा भी पूरी हो गई, अगली सूरत भी शुरू कर दी, अब बताओ तुम पीछे से लुक्मा कैसे दे, बताओ कैसे करो, कैसे इत्तिला करोगे उसको, भाई तू गलत ही कर रहा है, ये तो असर की नमाज़ है, असर में तो आज तक पढ़ना पड़ता है, अब तुम इतनी बड़ी उम्र के हो गए। यही समझ लियो कि दीन सीखने से आता है, घर बैठे नहीं आता। किसी मकतब में जाएं, किसी मदरसे में जाएं, अगर आपकी उम्र बड़ी हो गई तो किसी आलिम के साथ रबता रखें, आना जाना रखें, तो यूँ इल्म के साथ साथ दीन आता है। दीन की मारिफत बगैर पढ़े लिखे आ ही नहीं सकती। ये किस्सा जो सुना रहा हूँ ये पेश आ चुका है, मैं रमज़ान में वहाँ जाता हूँ सूरत में, पिछले 20 साल से जा रहा हूँ, वहीं तफसीर भी करता हूँ। तो जिस मस्जिद में हम रहते थे उसके बगल में एक मस्जिद है, बड़ी मस्जिद है, कोई बात हो गई होगी, इमाम साहब को ये किस्सा पेश आया कि उसने असर की नमाज़ शुरू की और तकबीर तहरीम के बाद ज़ोर ज़ोर से असर में क़िराअत शुरू, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। अब जो पीछे मुक्तदी हो परेशान, यार ये कर के हर हो, तो जो घड़ो समझदार हो अमसलुहुम तरीक़ा, बोला वो समझे जो घड़ो समझदार हो पीछे इमाम साहब के, जब कह रहो असर असर असर, ये लुक्मा दे रहो असर, खुद की भी गई दूसरे की भी गई, नमाज ख़राब होगी, ये लुक्मा देने का अंदाज नहीं, असर और कहा कैसे के विचार हो, कहीं मौलवी पे रहो हो तो, कहीं आलिम के पे रहो हो तो, कहीं सबक में बैठो हो तो समझता हो। अब सुनो, अगर इमाम साहब इस तरह की कोई गलती करे, जैसे कुरान आहिस्ता पढ़ना था अब ज़ोर से पढ़ना शुरू कर दिया, या कुरान ज़ोर से पढ़ना था लेकिन वो पढ़ ही नहीं रहा, मगरिब की नमाज में मिसाल तौर पर चुपचाप ही खड़ा हुआ, हालांकि ज़ोर से किरात करनी है, तो पीछे मुक्तदियों का तरीका ये है कि उसको लुक्मा दें और यूँ कहें सुबहानअल्लाह सुबहानअल्लाह, मुक्तदी कहेंगे सुबहानअल्लाह, क्या मतलब, अल्लाह पाक है, बेऐब है, उसमें कोई कसूर नहीं, ए इमाम साहब तो में कोई ऐब है, खोट है, जस मैं तो उस कह रहा हूँ सुबहानअल्लाह, यूँ कहेंगे उसको लुक्मा देंगे। तो दीन सीखने से आएगा, पढ़ने से आएगा, तो ये जो मकातिब हैं, ये मदारिस हैं, अगर ये ना हो तो दीन अपनी असली शक्ल में बाकी रह नहीं सकता। इसलिए इनकी अहमियत को समझो, आपने देखा कितनी सारी मालूमात ये बच्चे पेश कर रहे हैं, आप में से अक्सरों को ये मालूमात नहीं है, अक्सरों को, देखो एक सवाल ऐसा अजीब से बताया उसने कि जो हाजी हज करने जाते हैं वो बकराईद की नमाज़ कहाँ पढ़ते हैं, बहुत सौ पता नहीं है, और तमन से कोई पूछ लिया तम भी ऊपर नीचे देखोगे, उसने बता दिया कि जो हाजी हज में जाते हैं उनके ज़िम्मे बकराईद की नमाज़ वाजिब ही नहीं, पढ़ते ही नहीं, वो हज के कामों में मशगूल रहते हैं, कंकरी मारेंगे, कुर्बानी करेंगे, फिर तवाफ़ करेंगे जाके, कामों में मशगूल हैं, उनके ऊपर हज की नमाज बकरईद की नमाज़ है ही नहीं, तो अक्सर की बात मालूम नहीं। तो आज की इस मजलिस से एक तो ये जहन बना कर जाओ कि मकातिब और मदारिस इस्लाम में रीढ़ की हड्डी है, बुनियादी चीज़ है, अगर मकतब ना हो मदरसे ना हो तो वाकया ये है कि इस्लाम दीन सही शक्ल में महफूज ही नहीं रहेगा, रस्मी चीज़ रह जाएगी, जो मुंतकिल होता हुआ आएगा वह देखा देखी आएगा वही रहेगा, असल हकीकत के साथ इस्लाम बाकी नहीं रहेगा। इसीलिए इस्लाम में पढ़ने पढ़ाने की बड़ी अहमियत है, बड़े फजाइल हैं, उनमें मशगूल रहने वालों के बड़े ऊंचे मकामात हैं। मौका नहीं है, मैं सिर्फ़ एक हदीस की तरफ इशारा करूँगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन शगलहुल कुरआन अन ज़िक्री व मसअलती अअतीतुहु अफ़ज़ल मा उती सआइली, यह हदीस कुदसी है, जिसका हासिल बहुत सादा लफ्ज़ में ये है कि जो आदमी कुरान पढ़ने पढ़ाने में इतना मशगूल रहता है कि उसको दिगर इबादतों का, इशराक पढ़ने का, अवाबीन पढ़ने का, तहज्जुद पढ़ने का, जिक्र करने का, गश्त में बैठने का, चिल्ला लगाने का टाइम ही नहीं मिलता, यहाँ तक कि दुआ करने का टाइम नहीं मिलता, और ये जो मकतब में मेहनत कर रहे हैं, मदरसों में जो मेहनत कर रहे हैं, वल्लाह वाकई यही है कि उनको टाइम नहीं मिलता। जाके देखें आप किसी दिन 24 घंटे आप खाली करें, और जहाँ तालीम बहुत अच्छी होती है किसी मदरसे में वहाँ जाएं और 24 घंटे गुजारें, देखें कि बच्चे और ये असातिज़ा कितना मशगूल रहते। मील मदरसे में मैं रहता हूँ, वहाँ की कहानी मैं आपको सुनाऊँ, सुबह 4:30 बजे सर्दियों में सुबह 4:30 बजे बच्चे उठते हैं, क्लासों में आ जाते हैं, उनके पढ़ाने वाले भी क्लास में आ जाते हैं,
अब सबक सुनेंगे अजान तक, नमाज तक, फिर नमाज पढ़ेंगे, नमाज के बाद फिर बैठ जाएंगे, एक आध घंटा पढ़ा के अब नाश्ता करेंगे, आधे घंटे की नाश्ते की छुट्टी है, फिर पढ़ने बैठेंगे 11:30 इसी में बच जाएंगे। टाइम नहीं मिला उनको इशराक का, टाइम नहीं मिला उनको जिक्र करने का, टाइम नहीं मिला उनको दुआ करने का, टाइम नहीं मिला उनको तहज्जुद पढ़ने का। अब 11:30 छुट्टी हुई, खाना वाना खाएंगे तो एक आध घंटा आराम करेंगे, जहर की नमाज़ पढ़ेंगे फिर पढ़ाने बैठ जाएंगे, असर हो गई। जो बाज़ौक तलबा हैं, बाज़ौक असातिज़ा, असर के बाद फिर बच्चों को लेकर बैठे रहते हैं, छुट्टी है, कोई पढ़े मत पढ़े इख्तियार है, लेकिन जो शौकीन बच्चे हैं वो फिर बैठ जाते हैं, उस जो शौकीन उस्ताद वो भी कोई इस्लाह देगा, कोई उर्दू पढ़ाएगा, कोई कुछ करेगा, वो घेर बैठ रहा है, फिर मगरिब बाद याद करेंगे, फिर इशा के बाद 11:00 तक पढ़ेंगे, बताओ कहाँ टाइम मिला, 11:00 फिर रात को सो जाएंगे। वाकई यही है कि इन असातिज़ा को, इन मुअल्लिमीन को, मकातिब में पढ़ाने वालों को टाइम ही नहीं मिलता कि आपके गश्त में शरीक हो जाएँ, आपकी तालीम में बैठ जाएँ, या ये बेचारे तहज्जुद पढ़ लें, कुछ ज़्यादा नवाफिल पढ़ के कुछ मांग लें, नहीं मिलता। लेकिन आप अपना जहन साफ़ करें, और ये मुअल्लिमीन भी जो एहसास से कमतरी में मुबतला हो जाते हैं वो भी अपना दिमाग सही करें कि अल्लाह का कितना बड़ा इनाम है। अल्लाह फरमा रहे हैं कि मकतब में पढ़ाने वाले, मदरसों में पढ़ाने वाले, कुरान सीखने सिखाने वाले अगर दीन के दूसरे कामों में शरीक नहीं हो पा रहे हैं, दुआ भी नहीं कर पा रहे हैं, तो अल्लाह कहता आतैतुहु अफ़ज़ल मा उतिस साइलीन, मांगने वालों को मैं जो दे रहा हूँ, कोई मक्के में मांग रहा होगा, कोई काबा का गिलाफ पकड़ के मांग रहा होगा, कोई सजदे में पढ़कर रो रहा होगा, इन तमाम मांगने वालों से बेहतर अता करता हूँ मैं उसको जो कुरान में लगा रहता है। अब तार सवाल के जवाब आ गो, यारी मौल साहब कभी तालीम में ना बैठते देखो, यार यहाँ पर जी कभी गश्त में ना देखो, यार ये कभी चिल्ला ही ना लगाओ, यही तो एतराज़ है तुम्हें। अगर ये चिल्ला ना लगाएं, तालीम में ना बैठें और किसी काम में मशगूल ना हो, तो अल्लाह जो देने वाला है, अजर सवाब देने वाला है, वो कहता है तमाम मेहनत करने वालों से ज़्यादा बिन मांगे मैं तुम्हें अता करूँगा। ये कुरान की खिदमत इतनी ऊँची चीज़। आयत पढ़ी मैंने सूरह रहमान की, अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान, बस इसकी तरतीब समझानी, मुझे तर्जमा भी नहीं कर सकता, अभी टाइम भी नहीं, होना क्या चाहिए। असल में क्या हुआ, मक्का वालों के सामने तस्कीर आता था अल्लाह रहमान रहीम, ये नाम आते थे मक्का वालों के सामने जो कुरैश थे, कुफार थे, तो उन्होंने कहा अरे मोहम्मद हमको मना करता है कि एक ही खुदा की इबादत करनी चाहिए, और ख़ुद सैकड़ों खुदाओं को नाम लेता है, अल्लाह का भी नाम लेता है, रहमान का भी नाम लेता है, रहीम का भी नाम लेता है, हम तो जानते हैं भाई सब अल्लाह के ही नाम है, लेकिन उनको कहने की बात मिल गई। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया कि सब ये अल्लाह के नाम ही हैं, तो वो कहने लगे हम नहीं जानते रहमान कौन होता है, वमर रहमान, हम नहीं जानते रहमान कौन होता है। तो ये सूरह रहमान नाजिल हुई जिसमें अल्लाह का तआरुफ करवाया गया कि अल्लाह वो है जिसने इंसानों को बनाया, अल्लाह वो है जिसने इंसानों को बोलना सिखाया, अल्लाह वो है जो पैदा करता है, अल्लाह वो है जो दरख्तों को उगाता है, फल देता है, फला देता है, सैकड़ों नियामतों का बयान आया, तआरुफ करवाया अल्लाह का। अब गौर करके सुनो, यूँ होना चाहिए था अर्रहमान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, कि रहमान वो है जिसने इंसान को पैदा किया, फिर उसको बोलना सिखाया, फिर कुरान सिखाया, यूँ तरतीब होनी चाहिए। सही, इंसान पहले पैदा होता है, फिर अपनी इलाकाई ज़बान सीखता है, फिर थोड़ा बड़ा होता है तो कुरान सीखता है, तो कुरान की आयात की तरतीब यूँ होनी चाहिए सूरह रहमान में कि रहमान वो है जिसने इंसान को पैदा किया, अल्लमहुल बयान, फिर उसको बोलना सिखाया, अल्लमल कुरान, जिसने फिर बच्चों को, बंदों को, बंदियों को कुरान सिखाया, यूँ तरतीब होनी चाहिए। लेकिन पूछो इन उलमा से, हाफिज़ों से, तरतीब बिल्कुल उल्टी है। क्या तरतीब है, अर्रहमान अल्लमल कुरान, रहमान वो है जिसने कुरान सिखाया, अभी पैदा तो किया ही नहीं, पहले सिखा दिया क्या, अर्रहमान अल्लमल कुरान, अब आएगा बयान खलकल इंसान, जिसने इंसान को पैदा किया, पैदाइश का तज़किरा बाद में, कुरान सिखाने का तज़किरा पहले। उलमा ने यहाँ जो नुक्ता बयान किया है वो यही कि अल्लाह इशारा करना चाहता है कि इंसानों की पैदाइश का मकसद है तालीम कुरान को दुनिया में फैलाना। अगर कुरान को फैलाना मकसद ना होता, अहकाम कुरान को दुनिया में फैलाना मकसद ना होता, तो इंसान को पैदा करने की कोई गरज ही नहीं। इंसान की पैदाइश बाद में जिक्र की जा रही, अल्लमल कुरान का तज़किरा पहले, इशारा कर दिया कि कायनात को रचाने और बसाने का असल मकसद तालीम कुरान है। तो ये जो मकातिब हैं, ये जो मदारिस हैं, जो बेचारे तालीम कुरान में लगे हुए हैं, इनकी अहमियत को समझो और इनको हकीर न समझो। एक और हदीस की तरफ इशारा करूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया,
अल्लाह जिसके साथ खैर का इरादा करता है, और सबसे बड़ी खैर क्या है कि आदमी जहन्नम से बचे और जन्नत में पहुंच जाए, सबसे बड़ी खैर ये। फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार वउदख़िलल जन्ना फ़क़द फ़ाज़। कुरान खुद बता रहा है कि जिसको जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो बड़ी कामयाबी को पा गया। तो सबसे बड़ी कामयाबी जन्नत नसीब हो जाना और दोज़ख़ से बच जाना। अब इस पस मंज़र में इस हदीस को सुनो, नबी इरशाद फरमा रहे अल्लाह जिसके साथ खैर का, कामयाबी का, भलाई का इरादा करता है उसी को मौलाना बनाता है। मोटा सा तर्जमा कर रहा हूँ, उसी को अल्लाह दीन की समझ देता है, इल्म दीन अता करता है, फ़कीह बनाता है, मुहद्दिस बनाता है, मुफस्सिर बनाता है, आलिम बनाता है, जिससे अल्लाह खैर का इरादा करे। और सबसे बड़ी खैर क्या है? जन्नत। तो आसान लफ्ज़ों में यूँ कह दो कि जिसको अल्लाह जन्नत देना चाहता है उसी को अल्लाह इल्म दीन अता करता है। ये नतीजा निकलेगा मंतिकी एतबार से, जिसको अल्लाह जन्नत देना चाहता है उसी को अल्लाह ताला इल्म दीन अता करता है। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बड़े शागिर्द हैं, उनकी वफात के बाद किसी ने उनको ख्वाब में देखा, सपने में देखा, और हजरत से पूछा हजरत क्या रहा, क्या नतीजा निकला? फरमाया भाई अल्लाह ने मुझसे बात की पर्दों के पीछे से, न जाने कितने पर्दे रहे होंगे, नूर के पर्दे रहे होंगे, और अल्लाह ने फरमाया ए मोहम्मद, मोहम्मद से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद नहीं, इमाम अबू हनीफा के शागिर्द, अल्लाह ने फरमाया ए मोहम्मद अगर तुझको दोज़ख में डालना होता तो मैं तुझे दीन का इल्म ही क्यों देता, अगर तुझे दोज़ख में डालना होता तो मैं तुझको दीन का इल्म देता ही क्यों, तुझे दीन का इल्म दिया ही इसलिए है कि तुझसे कोई हिसाब किताब नहीं लेना, जब जन्नत में चले। ये बातें इसलिए अर्ज़ करनी पड़ रही हैं कि हमारे मुआशरे में, माहौल में इन उलमा को, इन मियाजियों को, इन हाफिज़ों को, इन कारियों और उलमा को थोड़ी गिरी निगाह से देखा जाए, वो नहीं। अगर हम खुद पढ़े लिखे नहीं हैं लेकिन इनकी अज़मत को पहचानें, इनके मकाम को पहचानें, अल्लाह की कसम ये वो लोग हैं, ध्यान से सुन लेना, अल्लाह की कसम ये वो लोग हैं अगर खुदा ना खास्ता अपनी कोताहियों की वजह से, अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम में गए भी तो जहन्नम की आग इनको नहीं जला पाई। हदीस है, मिश्कात में मौजूद है, और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह बहुत मुहक्किक माने जाते हैं, उन्होंने इसकी तस्दीक की है। लव जुइलल कुरान फी इहाबी सुम्मा उल्किया फिन नारी महतरका, दूसरे अल्फाज में जामे सगीर में इन्नल्लाह ला युअज़्ज़िबु क़ल्बन वल कुरान, ये भी अल्फाज मौजूद, उसकी शरह हो जाएगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि जिस दिल में अल्लाह ने कुरान उतार दिया जहन्नम की आग उसे नहीं जला पाएगी। उसको मैं मिसाल देकर समझाता रहता हूँ इस तरह कि आप सुनार के पास जाते हैं और वहाँ से आप सोने की एक बाली बनवा के लाते हैं, कान में कुंडल बाली क्या कहते हैं आप लोग, फिर उसको डिब्बी में रखते हैं, डिब्बी के बाद उसको थैली में रखता है सुनार, और आप घर में लेकर आते हैं। असल कीमती चीज़ क्या है? वो बाली है जो अंदर रखी हुई, लेकिन उस कीमती चीज़ की वजह से इस डिब्बे की भी हिफाजत करते हैं आप, वो थैली की भी हिफाजत करते हैं, और ताले में जब बंद कर रखेंगे तो डब्बा भी रखा जाएगा, थैली भी रखी जाएगी, अगरचे वो सोने की चीज़ अंदर है लेकिन वो सोने की चीज़ की वजह से इस डब्बे की भी हिफाजत हो रही है। फिर जब संदूक से बाहर निकालेंगे तो कपड़ों से पहले वह डब्बा भी साफ़ करोगे, छोटी सी डिब्बिया, और फिर वह डिब्बे खोल के बाली में साफ़ करोगे, हालांकि डिब्बी तो कोई चीज़ नहीं, ऊपर जो थैली है तो कोई चीज़ नहीं है, बाली की वजह से उसकी कीमत लग रही है। बिल्कुल ऐसे ही समझ लो कि इंसान इंसान होने के नाम से सब बराबर है, लेकिन जिसके दिल में अल्लाह ने कुरान उतार दिया इंसान उसका एक ज़र्फ़ बन गया, बर्तन बन गया, डिब्बा बन गया, कीमती चीज़ वो कुरान है, उस कुरान की हिफाजत होगी, उस कुरान की वजह से इस जिस्म की भी अल्लाह ताला दोज़ख़ से हिफाजत फरमाएगा। कुरान तो अल्लाह का कलाम है, उसको वो तो कीमती है ही, उसमें तो कोई शक ही नहीं है, लेकिन जिसमें वो कुरान उतर गया वो भी महफूज हो गया। और आसान लफ्ज मिसाल दूँ, हम और आप एक सादा कागज़ ले लें, कापी का ले लें, कोई और ले लें, कागज़ है कोई अहमियत नहीं हमारे नज़दीक, लेकिन इसी कागज़ पर अगर हम कुरान की आयत तो क्या कुरान का एक लफ्ज़ लिख दें, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह, बिस्मिल्लाह, कुछ भी लिख दें,
तो आपकी निगाह में भी उसकी कदर बढ़ जाती है। देखते देखते भाई कुरान को कागज़ पढ़ो भाई, उठाओ, है कि नहीं। लेकिन शरीयी एतबार से, मसले के एतबार से उसकी कीमत इतनी बढ़ गई कि अब इस कागज़ को बगैर वुज़ू के हाथ लगाना जायज़ नहीं। हालांकि वो कागज़ है लेकिन उसमें कुरान की आयत लिख दी, तो कागज़ को बगैर वुज़ू के हाथ लगाना जायज़ नहीं। जब कागज़ जो बेजान चीज़ है कुरान लिख देने से इतनी कीमती हो सकता है, तो इंसान जो जानदार है, अशरफुल मखलूकात है, फिर आलिम होने की वजह से वो रसूलुल्लाह का नाइब है, उसमें जब कुरान घुसेगा तो वो खुद कितना कीमती बनेगा, उसकी अहमियत का कोई अंदाज़ा कर सकता नहीं कर सकता। इसलिए इन मकातिब में पढ़ने वालों को, पढ़ाने वालों को, सबको कदर की निगाह से देखें। ये एक बात हुई आप मर्दों के ताल्लुक से। मेरी माएँ और बहनें बैठी हैं, आवाज़ आ रही है, वो तवज्जो फरमाएं, दो मिनट उनके लिए है। यहाँ औरतें हैं, मेरी माएँ और बहनें तवज्जो सुने, यहाँ बेटी भी हैं जो अभी प्रोग्राम में शरीक थी। अल्लाह ताला ने जो दीन नाजिल किया है वो मर्दों के लिए भी है, औरतों के लिए भी है, और पूरा दीन तकरीबन मुश्तरक मिला जुला सा है। नमाज हम पे भी फ़र्ज़ है, नमाज उन पे भी फ़र्ज़ है, रोज़े हम पे भी फ़र्ज़ है, उन पे भी फ़र्ज़ है, ज़कात और क्या ज़कात फ़र्ज़ होती है तो हम पे भी होती है, उन पे भी होती है। लेकिन कुछ ख़ास बातें हैं मर्दों के ताल्लुक़ से भी जिनके मुकल्लफ़ औरतें नहीं, ऐसे कुछ ख़ास मसाइल और दीन का एक ख़ास हिस्सा ऐसा है जो औरतों से ताल्लुक़ रखता है, उसका हिस्सा मर्दों से नहीं। उनमें से सिर्फ एक बात की तरफ इशारा कर रहा हूँ अपनी माँ और बहनों की खिदमत में और उनके ताल्लुक से आप हजरात की खिदमत में, कि हमारी माएँ और बहनें समझें इस बात को कि औरतों पर पर्दा करना, हिजाब करना फ़र्ज़ है। जैसे नमाज फ़र्ज है, रोज़ा फ़र्ज है, ज़कात फ़र्ज है, ऐसे ही औरतों पर पर्दा करना फ़र्ज़ है। और पर्दे की असल किस्म है हिजाब बिल बुयूत, घरों में रहना, ये असल फ़र्ज़ है। बिला ज़रूरत शदीदा, सख्त मजबूरी के बगैर बाहर ना निकले। सख्त मजबूरी क्या, इलाज के लिए जाना है, या अपने शोहर के घर से माँ के घर पे जाना है, या कोई और ऐसा हादसा हो गया, ये सख्त मजबूरियाँ। इन सख्त मजबूरियों के बगैर औरत अपने घर से न निकले, ये असल हुकूम है। वकर्न फी बुयूतिकुन वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियति उला, ये अहले इल्म के लिए मैंने आयत पढ़ी, तर्जमे का तफसीर का वक्त नहीं। पहला हुक्म ये है कि घरों में जमकर बैठे रहो, बिला ज़रूरत बाहर नहीं निकलो, और अगर निकलना ही पड़े काम काज के लिए, किसी से मुलाकात के लिए, किसी बीमार की इयादत के लिए, इलाज के लिए निकलना ही पड़े, तो अब दूसरा हुक्म ये है कि घर से निकलते वक्त सर से लेकर पांव तक पूरा जिस्म बड़ी चादर से ढका हुआ होना चाहिए, ये फ़र्ज़। बुरका ज़रूरी नहीं है, जो आजकल का बुरका चल रहा है ये कोई ज़रूरी नहीं है। जब तुम शुरू करो पर्दा करवाओ, पर्दा करवाओ, भाई ने बुरका ने पहना दे भाई, हम ना कह रहे तुमसे बुरका पहनाओ। असल हुक्म यह है कि सर से लेकर पांव तक औरत का पूरा जिस्म ढका हुआ होना चाहिए। हदीस में बल्कि कुरान करीम में भी ये हुक्म आया, इसको जिलबाब कहते हैं, जिलबाब बड़ी चादर को कहते हैं, कि जब औरत घर से बाहर निकले तो अपने बदन पर बड़ी चादर डाल ले, यानी जो रोज़ पहनने का दुपट्टा है, लुगड़ी है, वो तो रहेगी, अलग से एक मोटी चादर पूरे बदन पर वो डाल दो, इस तरह बाहर निकल सकती है। अब आप खुद गौर कर लें हमारी माएँ और बहनें कि ये फ़र्ज़ आपसे पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो आप गुनहगार हैं, चाहे आप तहज्जुद पढ़ती हों, रोज़ा रखती हों, कोई और काम भी करती हों, लेकिन एक अहम फ़र्ज़ आपसे छूट रहा है। उनके साथ साथ मैं आपको तवज्जो दिला रहा हूँ, अगर हमारी माएँ और बहनें बेटियाँ बेपर्दा रहती हैं तो उसका वबाल हमारे और तुम्हारे सरों पर है। हम उनके निगरान हैं, हम उनके ज़िम्मेदार हैं, कोई बाप होने की वजह से, कोई शौहर होने की वजह से, कोई बड़ा बेटा होने की वजह से, सब हमारी ज़िम्मेदारियां हैं। अगर हमारी लापरवाही की वजह से हमारी माएँ और बहनें बेपर्दा रहती हैं, बेहिजाब घूमती हैं, या उनका लिबास गैर शरई है, तो अल्लाह की कसम खतरे की घंटी आपके सर पर गई, आप भी मुजरिम हैं और आप अपने आप को नहीं बचा पाएंगे। एक हदीस है, उसमें एक जुज़ है, बस वो सुना दूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सलासतुन ला यदखुलून अल जन्नत अबदा, तीन लोग हैं जो कभी जन्नत का मुंह नहीं देखेंगे। ये काफिरों के लिए नहीं फरमाया गया, मुशरिकों के लिए नहीं फरमाया गया, सिख और ईसाई के लिए नहीं फरमाया गया, अहले ईमान के ताल्लुक से कहा जा रहा है, मुसलमानों के ताल्लुक से कहा जा रहा है कि मुसलमानों में भी तीन बदबख्त ऐसे हैं जो कभी जन्नत में नहीं जाएंगे। कौन कौन है?
लफ्ज़ हदीस है, तीन जुज हैं, उनमें एक लफ्ज़ आता है अद्दयूस। अद्दयूस नबी ने फरमाया दयूस मर्द, दयूस मर्द जन्नत में नहीं जाएगा। साहबा ने पूछा लग नबी मत दयूस, दयूस क्या होता है? और दो बातें जो हदीस में लग नबी वो हमारे समझ में आ गई, ये दयूस क्या चीज़ है ये हम भी नहीं समझ रहे। तो नबी ने इरशाद फरमाया जिसका खुलासा ये है कि दयूस वो मर्द कहलाता है जो अपने घर की औरतों में बेहयाई की बात को बर्दाश्त करे। बेहयाई की बात, गैर मर्द के सामने खड़ी खड़ी बात करती है, फ़ोन पर बात करती है, गला लंबा यहाँ तक नज़र आता रहता, सीना उसमें से झलकता है, या ऊंचे चाप के कपड़े पहनती है कोच नज़र आती है, या बारीक कपड़े पहनती है उसमें बदन झलकता है, या टाइट लिबास पहनती है उसमें ऊंच नीच नज़र आता है, ये बेहयाई और शर्म की बातें हैं। अगर बाप शौहर ये उनको बर्दाश्त कर रहा है और कभी कुछ कहता नहीं है तो नबी इरशाद फरमा रहे ऐसा मर्द दयूस है और कभी जन्नत में नहीं जाएगा। तो आप सब गौर करें अपने घरों पर, हम दावत और तबलीग वाले हैं, 100 साल से हमारे ऊपर मेहनत हो रही है लेकिन अभी तक ये फ़र्ज हमारे घरों में कायम नहीं है। हमारी औरतें ओछा लिबास पहनती हैं। कुरान करीम ये कह रहा है या बनी आदम कद अनज़लना अलैकुम लिबास युवारी सौआतिकुम वरीशा, लिबास भी अल्लाह ने उतारा है लेकिन क्यों उतारा? ताकि तुम्हारी शर्म की चीज़ों को छुपाए। अगर कोई लिबास पहनता है लेकिन शर्म की चीज़ें नहीं छुप रही हैं तो शरीयत एतबार से वो नंगे होने के हुक्म में। रुबकासियातिन आरियातिन, एक दौर आएगा कि लिबास पहनी हुई होंगी औरत लेकिन उसके बावजूद वो नंगी मानी जाएगी। ये दौर यही है कि लिबास तो पहन रखा है लेकिन बारीक बदन झलकता है, लिबास तो पहन रखा है लेकिन टाइट बदन का ऊंच नीच नज़र आता है, लिबास तो पहन रखा है लेकिन उसकी कटिंग ऐसी है कि सीना झलकता है या कोच नज़र आती है। नबी ने फरमाया ये वो औरतें हैं जो बज़ाहिर लिबास पहनी हुई हैं लेकिन अल्लाह उसके रसूल की निगाह में ये बिल्कुल ऐसी जैसे मादरजात नजर, जो उनका गुनाह वही उनका गुनाह, ये खुद भी जाएंगे तुम्हें भी लेकर जाएंगे। इसलिए आप हजरात की जिम्मेदारी है अपने घरों में मुकम्मल तौर पर पर्दे का निज़ाम करवाएं। मैं नहीं कहता कि आप बुरका पहना है लेकिन लिबास सही करवाओ। नंबर दो, घर से निकले तो बड़ी चादर ओढ़ कर निकले। कहाँ गया हमारा दीन? एक तरफ तो हम ये कहते हैं, हमारे उलमा फतवा देते हैं कि मस्जिदों में आना औरतों का मुनासिब नहीं है, जायज़ नहीं है, वरना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में औरतें मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जाया करती थी। मस्जिद में, मस्जिद नबवी में नबी के पीछे सहाबियाँ नमाज़ पढ़ने जाया करती थी लेकिन बाद में मना किया गया है। साहबा ने मना किया, ताबीईन ने मना किया, मुहदीसीन ने मना किया, वजूहात हैं, उनमें से एक वजह यही है कि जब घरों से मस्जिद तक जाएंगी तो उनका इज्जत उनका नामूस महफूज नहीं है, ख़तरे में है। जब मस्जिद तक जाना मना कर दिया गया है तो इनको बाज़ारों में जाना, गैर महरम के साथ घूमना, खेतों में जाना, कोई महरम उनके साथ नहीं, ये कैसे जायज़ हो सकता है? पूछो उलमा से, अगर औरत करोड़पति भी है, करोड़पति भी है, हज उसके ज़िम्मे फ़र्ज हो गया है लेकिन अदायगी उस वक्त तक ज़रूरी नहीं है जब तक उसके साथ कोई महरम ना मिल जाए। फ़र्ज है उसके ज़िम्मे हज, करोड़पति औरत है लेकिन कोई महरम नहीं, ना भाई है, ना शौहर है, ना बाप है, ना कोई और करीबी रिश्तेदार है जो उसके साथ सफ़र में हज तक जा सके, तो उसके ज़िम्मे हज अदा करना ज़रूरी नहीं है। इंतज़ार करें महरम का, अगर ऐसे ही मर जाए तो वसीयत कर जाए भाई मेरी तरफ़ से हज बदल करवा देना, अल्लाह की तरफ से माफ़। जब हज में नहीं जा सकती गैर महरम, बग़ैर महरम के नमाज में नहीं जा सकती तो खेतों में बाजारों में घूम रही हैं तुम्हें कभी परवाह नहीं है, ऐसे लोग ही ऐसे मर्द ही दयूस, ये खतरे के किनारे पर खड़े हैं। कड़वी बातें हैं लेकिन बर्दाश्त करो, अगर कड़वी बातें नहीं कही जाएंगी तो आपको पता कैसे चले? सिर्फ नमाज पढ़ लेना दीन नहीं है, ज़कात दे देना दीन नहीं है, चिल्ले 4 महीने लगा देना दीन नहीं है, अल्लाह के तमाम अहकाम को पूरा करने का नाम दीन है। जो आधी बातों को माने आधे को न माने, अल्लाह ने उनके लिए यूँ फरमाया ऐसे लोग तो दुनिया में हमेशा जलील ही रहेंगे। पहले पारे में अफतुमिनून बिबअदिल किताब व तकफुरून बिबअद, इस आयत का आगे यही टुकड़ा है कि जो नहीं मानते उनका मुकद्दर जिल्लत और रुसवाई है। आज सारी दुनिया में जो मुसलमान जलील हो रहा है, मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, इनकी कोई इज्जत नहीं। क्यों? कि आधी कुरान पर ईमान रखते हैं, आधी पर नहीं रखते, नमाज पढ़ लेते हैं, रोज़ा रख लेते हैं, ज़कात दे देते हैं लेकिन पर्दे का हुक्म भी तो कुरान ही दे रहा है, सूद से मना भी तो कुरान ही कर रहा है, झूठ से मना तो भी कुरान कर रहा है लेकिन उन बातों को मान रहे हैं, इनको नहीं मान रहे, तो आधी कुरान पर अमल करते हैं आधी पर नहीं। अल्लाह ने कहा जो ऐसा करेगा वो हमेशा जलील ही रहेगा।
आज मुसलमान जलील हो रहा है आदि कुरान मानने को। तो पूरा कुरान अमल के लिए उतरा है। बात को लंबा न करते हुए मैं अपनी ही गुजारिश पर इक्तफा करूँगा। आप हजरात की खिदमत में ये बात थी कि मदारिस की, मकातिब की, उलमा की कदर करो, इज्जत करो, और बहनों के हिस्से में मेरी ये बात कही कि वो पर्दे का ख्याल करें। अल्लाह ताला मुझे और आपको सबको समझने की और अमल की तौफीक अता फरमाए।